गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज हम क्लास लेने जा रहे जॉइनिंग प्रोसेस का फोर्थ प्रोसेस है। आपको याद होगा रिवेटिंग जॉइनिंग प्रोसेस। इट इज़ ए परमानेंट फास्टनिंग मेथड है। रिवेटिंग आपका पुराना पहचान है। आप घर में देखो, आपका किचन में जो कुकर का हैंडल, कढ़ाई का हैंडल, पैन का हैंडल, मैक्सिमम यूटेंशियल जो हैंडल है वो अपनी बॉडी में रिवेटिंग मेथड से जॉइनिंग किया हुआ है। तो आप बता देगा इट इज़ वेरी इजी, इट इज़ वेरी इजी, इट इज़ वेरी रिलायबल है। क्योंकि पुराने ज़माने से इंटरनेशनली ऐसे सिस्टम ये एक्सेप्ट किया हुआ है। वाई? क्योंकि इंजीनियरिंग ड्राइंग में डिफरेंट हेड डिज़ाइन रिवेट अवेलेबल है। स्टूडेंट को पूछता है ड्रॉ द different head size of the rivet on your drawing sheet। तो उसी टाइम डिफरेंट डिज़ाइन हेड को आपको ड्रॉ करना पड़ता है सो दैट ये प्योरली मैकेनिकल फास्टनिंग है। और ये इतनी अच्छा है, ये फरस में, नॉन फरस में डिफरेंट टाइप्स ऑफ मटेरियल रिवेट की माध्यम से अवेलेबल है मार्केट में। और इसमें हेड है और बॉडी डायमीटर है और टेल है। जो रिवेट करने के लिए जो होल फैब्रिकेट करेगा अकॉर्डिंग टू द डायमेंशन ऑफ द बॉडी ऑफ रिवेट, और जो होल फैब्रिकेट करेगा उसमें क्लोज एक्यूरेसी है। क्योंकि वेन एवर यू आर यूजिंग दैट इंफ्रास्ट्रक्चर कभी भी उसको लूज नहीं होना चाहिए। यू ऑलवेज गुड ग्रिप, दो प्लेट को आप ज्वाइन करेगा बाय रिवेट में, ऑलवेज गुड ग्रिप होना है और टाइट टुगेदर होना है। इसके लिए रिकमेंड किया हुआ है। और जितनी रेलवे ओवर ब्रिज, जितनी जो मेटल के जॉइनिंग जो ब्रिज में है, इंडस्ट्री का स्ट्रक्चर में है, आप देखो उसमें सब रिवेट यूज़ किया हुआ है राउंड हेड में। पुराने ज़माने में जो रेलवे ओवर ब्रिज बनाने के टाइम देर यूजिंग हॉट रिवेटिंग सिस्टम यूज़ करता था। जो रिवेट है उसको सर्टेन टेम्परेचर में गर्म करके आप बॉडी में इंसर्ट करके उसमें मैन्युअली उसमें दूसरा टेल हेड बना के वो टाइट करता था। अभी भी कभी भी रेलवे स्टेशन में जाने का मौका मिलेगा, आपको देख सकता है व्हाट आर द इम्पोर्टेंस ऑफ रिवेटिंग। सो जॉइनिंग प्रोसेस में ये रिवेटिंग इंटरनेशनली एक्सेप्टेड है। क्योंकि एक्सेप्टेड इसलिए है दैट मेंटेन द क्लोज एक्यूरेसी ऑफ द डिफरेंट डायमेंशंस। स्टूडेंट ये रिकमेंड इसलिए किया हुआ है, ऑलवेज आइडियल सपोर्ट शेयर एंड टेंसियल लोड के लिए बहुत सपोर्ट है। और हमेशा रिवेटिंग इस फोर्जिंग प्रोसेस में आता है और ये पार्ट्स फिक्स टुगेदर भी है और इस ए गुड ग्रिपिंग एंड एंगेजिंग विथ यूज ऑफ मेंटल पार्ट टुगेदर। उसको यूज़ करने, उसको इतना अच्छा से जॉइनिंग होता है। कोई भी एक्सटर्नल लोड आता है, अनवांटेड लोड आता है, मैक्सिमम वो सहन करके आगे बढ़ाता है। इसलिए इसको परमानेंट जॉइनिंग बोल के आगे बढ़ाता है। सो स्टूडेंट ये नेगलेक्ट नहीं करना, क्योंकि अब बोलेगा अरे ये तो छोटा मोटा नहीं है। क्योंकि एक टेक्नीशियन और इंजीनियर हो, इसका डिफरेंट हेड का यूज़, डिफरेंट मटेरियल, डिफरेंट शैंग डायमेंशन, और ये सब आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। सो दैट आई एम टेकिंग द क्लास अबाउट रिवेटिंग। सो वी विल स्टार्ट द नोट्स। नंबर 4, रिवेटिंग। रिवेटिंग इज ए परमानेंट फास्टनिंग मेथड टू जॉइनिंग 2 or more pieces of plates or sheet। 2 शीट और 2 प्लेट, दो से ज़्यादा जो प्लेट्स को, शीट्स को ज्वाइन करने के लिए ये फास्टनिंग मेथड यूज़ करता है। रिवेटिंग इज डन बाय यूजिंग ए सिलेंड्रिकल मेटल पीस कोल्ड रिवेट। ए सिलेंड्रिकल मेटल पीस यूज़ करता है, उसका नाम है रिवेट इंटरनेशनली। इट कंसिस्ट ऑफ ए सिलेंड्रिकल बॉडी and a head. There is a body and one head is there. Next head after inserting you have to fabricate it while fasting use करने के टाइम इसको create करना पड़ेगा, fabricate करना पड़ेगा। To make a joint by riveting, holes of diameter equal to that of the body of rivet is made on the plates in the joining position and the rivet body is inserted through the hole। जो hole में
आप इसको बॉडी को डाल के ऑपोजिट टेल में आप इसको हेड बनाना पड़ता है। हेड बनाने के लिए बाय हैमरिंग और आपका मॉडर्न टूल आजकल डिजाइन हो गया वो यूज करना पड़ता है। सो नाउ द प्रोजेक्शन टेल एंड इज डिफॉर्म्ड द फॉर्म द सेकेंड हेड, दूसरा जो हेड के हिसाब से ये सेकेंड हेड बनाना पड़ेगा बाय द एप्लीकेशन ऑफ प्रेशर यूजिंग रिवेटिंग टूल और बाय हैमरिंग। द रिवेट्स कैन बी ऑफ सॉलिड और होलो टाइप, दो प्रकार का है। होलो भी मिलता है और आपका सॉलिड भी मिलता है। जनरली सॉलिड यूज करता है डिपेंड अपॉन द रिक्वायरमेंट। दे आर ग्रुप्ड अकॉर्डिंग टू द शेप ऑफ हेड, शेप ऑफ हेड के हिसाब से इसको क्लासिफाई किया हुआ है। द कॉमन रिवेट जॉइनिंग आर मेंशन्ड बिलो, लैप जॉइनिंग, बट जॉइनिंग विद अ सिंगल कवर प्लेट, बट जॉइनिंग विद अ डबल कवर प्लेट। क्या है तीनों, इसके लिए मैंने आइडिया आपको नोट्स दिया हुआ है बाद में। दिस आर द लैप जॉइनिंग, ये बट जॉइनिंग, डबल स्टॉप बट जॉइनिंग है और ये डबल है और सिंगल भी है। देखो ये प्लेट बीच में रख के दोनों साइड से सपोर्टिंग प्लेट डाल के रिवेट किया हुआ है, यू सी हियर। सो दिस आर द बट जॉइनिंग फैमिली में आ जाता है। सो ये तीनों के बारे में हमने थोड़ा आइडिया दे रही है आपको। क्या है लैप जॉइनिंग, ये बच्चे आप समझ के रखना। लैप जॉइनिंग इज दैट इन विच वन प्लेट overlap the other and the two plates are then riveted together. और butt joining with a single cover plate use करता है। ये butt joining is that in which the main plates are kept in alignment, means budding, touching together each other and a cover plate ऊपर रखे उसमें होल बना के उसको रिवेट करता है। butt join with a double cover plate, a double cover butt riveted join is used to connect two plates, फ्लैट प्लेट्स ऑफ 200 mm width एंड 14 mm थिकनेस। जो प्लेट यूज़ करेगा उसका 200 एटलीस्ट mm width होना चाहिए और 14 mm का थिकनेस होना चाहिए। दे आर 12 पावर ड्रिवन रिवेट ऑफ 20 mm डाया। 20 mm डाया का करीब 1 डजन रिवेट यूज़ करता, मतलब प्लेट के ऊपर एट ए पिच। उसका दोनों रिवेट के बीच में जो सेंटर डिस्टेंस चाहिए 50 mm इन बोथ डायरेक्शन, दोनों डायरेक्शन में। ऑन इधर side of the plate, two cover plate of 10 mm thickness are used. To cover plate you can use 10 mm thickness. So here it is using the cover plate, you can use the 10 mm। जो बीच का जो plates है according to the requirement के हिसाब से आप लेके ऊपर भी ये plate लेके उसको joining करना पड़ता है। और riveting is the act of fastening or securing two plates, दो प्लेट को सेक्योरिंग करता विद 1 or 2 रिवेट, एक रिवेट हो, 2 रिवेट हो। द रिवेट कम्ब्रेस अ शैंक विद अ प्लेन एंड और टेल एट a head on the other end. The rivet has proved to be one of the most reliable and safe meaning of fastening. You see the cooker, you see the pan, the easy we can handle after the riveting of the cooker or pan. फॉर्मिंग ए परमानेंट एंड स्ट्रक्चरली रोबस्ट जोनी, अच्छा जोनी, उसमें बीच में कोई गैप नहीं, कुछ नहीं, कभी भी। और वेट वेरी रेयरली लूज होता है बिकॉज हमने बता दिया ना वो सपोर्टिंग फॉर शेयर एंड टेंसिल लोड. So rivet is a mechanical fastener, purely is a family member of mechanical fastener. It is important that riveting is a forging process. A forging है metal to metal joining करता है that uses for power to fix part together by gripping and engaging with the use of a metal part called rivet. You see the different head of rivets and that there is a degree maintained 100 degree for that countersunk. Different design head आपको दिया हुआ है और you can see the drawing according to the engineering drawing. A look through engineering drawing में आप देखो students different design of head with rivet आपको draw करने के लिए sheet बनाना पड़ता है. उसमें what are the design of the head of rivet, कितना डायमेंशन मेंटेन करना है, ये सब इम्पोर्टेंस है. हर एक इंजीनियरिंग स्टूडेंट को इसको बाय हार्ट करना पड़ेगा. वाई आई टेक इंटरेस्ट टू टीच रिवेट इन द फैमिली मेम्बर ऑफ जॉइनिंग प्रोसेस. जो हम कमज़ोर समझता है रे उसका इम्पोर्टेंस ऐसे नहीं है. एक अच्छा टेक्नीशियन, अच्छा इंजीनियर बनना है. ये हमारी सराउंडिंग में, हमारा इंजीनियरिंग में जो भी प्रोसेस यूज़ करता है उसको हम टेक्निकली भी प्रैक्टिकली समझना चाहिए. सो स्टूडेंट प्लीज़ शेयर दिस नोट्स टू अदर स्टूडेंट्स और आप इसको नोट करके पढ़ाई करिए. आगे जो वीडियो में
हम जल्दी मिलेगा ज्वाइनिंग प्रोसेस का 1-2 घड़ी को लेके। जब तक नमस्ते, धन्यवाद।